दोस्तों इंडिया के आर्मी के लिए गाय एक ध्यान रखती है, उसकी देखभाल करती है, लेकिन वो आतंकवादी उस इंडिया को आर्मी के हमला करने लग जाती है। फिर वो गाय बचाने के लिए जाती है तो गाय भी हमला कर देते हैं, फिर आतंकवादी को हमला कर देते हैं। लेकिन गाय के लिए कौन कौन सब्सक्राइब करते हैं, लेकिन वीडियो देखने से पहले रुक बेटा, एग्जाम में पास कर दूंगा, लेकिन मेरा एक काम करना होगा, मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर 5 दोस्तों का साथ शेयर करना, अगर कमेंट वर्क में जय शंकर भगवान।